नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल वासुदेव होम्यो में। होम्योपैथी से जुड़ी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एवं हमारी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं। आज हम जानेंगे खांसी के बारे में, खांसी के प्रकार, लक्षण एवं इसकी होम्योपैथिक दवाइयाँ। वैसे तो सर्दी की वजह से खांसी होना एक आम बात है और यह सर्दी वाली खांसी ज़्यादा से ज़्यादा 2 से 3 हफ्ते तक ही होती है। इसके बाद यह दवाइयों की मदद से यह अपने आप भी ठीक हो जाती है। लेकिन अक्सर बनी रहने वाली खांसी की असली वजह यदि सर्दी नहीं है तो सावधान हो जाइए। खांसी न केवल एक बीमारी है बल्कि कई तरह की बड़ी बीमारियों जैसे कि सांस, फेफड़ों और शरीर के अन्य अंगों से जुड़ी बीमारियों का एक लक्षण है। ज़्यादातर सांस और फेफड़ों की बीमारी के मामले में खांसी एक लक्षण हो सकता है। सामान्य जुकाम से लेकर फेफड़ों के कैंसर तक खांसी की असली वजह हो सकते हैं। इसलिए अक्सर बनी रहने वाली खांसी को हमेशा एक गंभीर लक्षण मानकर उचित इलाज लेना समझदारी है। वैसे तो खांसी 2 तरह की होती है, पहली सूखी खांसी और दूसरी बलगम वाली खांसी। इस वीडियो में हम सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी, खांसी में परहेज एवं खांसी की होम्योपैथिक दवाइयों के बारे में बता रहे हैं। खांसी 2 तरह की होती है, एक सूखी तथा दूसरी बलगम वाली। खांसी अगर ज़्यादा दिनों तक रहे तो अन्य अनेक रोगों को उत्पन्न कर देती है। खांसी वाले मरीजों के लिए परहेज एवं सावधानियां। खांसी के रोगी को तेल, खटाई, गुड़, लाल मिर्च का सेवन एवं धूम्रपान नहीं करना चाहिए। खांसी के प्रकार एवं होम्योपैथिक औषधियाँ। केस 1, नई सूखी खांसी, खासकर रात में बढ़ जाना, गले के भीतर खरखराहट, ठंडा पानी पीने की इच्छा, तो इकोनाइट 30 पोटेंसी की 2 बूंद दिन में 3 से 4 बार। केस 2, सूखी या बलगम वाली खांसी, सर्दी लगने से बढ़ने वाली पुरानी खांसी, दिन में कफ अधिक निकलना, तो हिपरसल्फ 30 पोटेंसी की 2 बूंद दिन में 3 से 4 बार। केस 3, सीने में बलगम जमा होने पर भी ना निकलना, सांस लेने में कष्ट, खांसते खांसते उल्टी जैसा होना, हाथ पांव अकड़ जाना, हांफने लगना, तो इग्नेशिया 30 पोटेंसी की 2 बूंद दिन में 3 से 4 बार। 4, खांसते हुए छाती में दर्द, हाथ से दबाने से आराम, प्यास ज्यादा, होंठ और जीभ सूखा, खून मिला कफ निकलना, खाना खाने के बाद खांसी होना, तो ब्रानिया 30 पोटेंसी की 2 बूंद दिन में 3 से 4 बार। केस 5, खांसी के साथ मुंह या नाक से पीला चिपचिपा बलगम निकलना, गाढ़ा तार खींचने जैसा, तो काली बाइक्रोम 30 पोटेंसी की 2 बूंद दिन में 3 से 4 बार। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना